अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाक रेलगाड़ी की एक बार फिर से न्यू वीडियो में आपको खुशामदीद कहता हूँ। और इस वक्त ZCU30 लीड पे, आई थिंक ZCU30 GU40 अननोन ट्रेन। दोस्तों अभी आपने देखा मिल्लत एक्सप्रेस का पास, जो कि पाक रेल की लाइव एप्लीकेशन में शो नहीं हो रहा था। इसके बाद आप देखेंगे 7 अप तेज़गाम एक्सप्रेस का पास, तो वीडियो में बने रहिएगा। तो दोस्तों इस वक्त आपके सामने से ZCU30 के साथ 7 अप तेज़गाम एक्सप्रेस तकरीबन 2 मिनट के फासले के बाद मिल्लत एक्सप्रेस के ड्राइव कॉलोनी रेलवे जंक्शन क्रॉस करने वाली है। देखने में तो अच्छी खासी स्पीड में लग रही है। इससे पहले यहाँ पे मिल्लत एक्सप्रेस यहाँ से गुजरी, जो कि मैप पे शो नहीं हो रही थी। इतनी स्पीड नहीं है जितनी मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। ZCU30 63412 के साथ आई थिंक इसको ड्रिग रोड कॉलोनी रेलवे जंक्शन पर रोक दिया जाएगा। सर सैयद एक्सप्रेस की पावर वैन लगाई गई है। से तकरीबन 2 से 2.5 मिनट के फासले से पहले यहाँ से मिल्लत एक्सप्रेस गुजरी है 17 अप, और यहाँ से 7 अप मिल्लत एक्सप्रेस गुजर रही है। दोस्तों इस वक्त आपने 7 अप तेज़गाम एक्सप्रेस का पास देखा। वीडियो बने रहिएगा, अभी वीडियो बाकी है। दोस्तों इस वक्त आपके सामने से बाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस मली ड्रिग रोड कॉलोनी रेलवे जंक्शन क्रॉस कर रही है। AG30 इसकी लीड पर लगा हुआ है।
ग्रीन टाइगर AG30 6013। तो अभी आपने देखा विक्री एक्सप्रेस का पास एक कॉलोनी रेलवे जंक्शन से। दोस्तों इस वक्त आपके सामने डायरेक्ट कॉलोनी रेलवे जंक्शन पर 4 डाउन KCR कराची सर्कल रेलवे अराइव कर रही है। आई थिंक GMU 15 4711। जो कि धाबी जी तक KCR में जाएगी, उससे आगे में आई थिंक शारदीप एक्सप्रेस में ये चेंज हो जाएगी। तो दोस्तों इस वक्त तकरीबन 5 से 7 मिनट का स्टॉप करने के बाद डायरेक्ट कॉलोनी रेलवे जंक्शन से डिपार्चर कर रही है। KCR जो कि अब शारदीप एक्सप्रेस में कन्वर्ट हो गए, इस जमील कंपनी के अंदर चल रही है। इसके बाद अब यहाँ से बोलान मेल का पास होगा, तो अब वो देखिएगा। तो दोस्तों इस वक्त आपके सामने से आई थिंक ZCU20 या GU20 सॉरी GU20 के साथ यहाँ से बोलान मेल 3 अप का पास होगा। इससे पहले यहाँ से थे KCR जिसका अब नाम बदल के शारदीप एक्सप्रेस हो चुका है, वो गुजरी थी। इससे पहले मिल्लत एक्सप्रेस और तेजगाम एक्सप्रेस भी यहाँ से पास कर चुकी है, जो कि आपने वीडियो में पहले देखा। तकरीबन 10 मिनट लेट GU20 के साथ बोलान मेल 3 अप। बहुत लो स्पीड में
इसको भी शायद यहाँ पे रुकना पड़ जाएगा क्योंकि सिग्नल नहीं है, सिग्नल रेड है। यहाँ पे सिग्नल बंद होता है, इसका मतलब रेड है ड्रिग रोड कॉलोनी रेलवे जंक्शन पर। GO20 4509 तो जैबाबाद रेलवे जंक्शन तक वेट करेगा। तो यहाँ पर स्टॉप करना पड़ी है, जैसे मैंने आपको पहले कहा। कभी यहाँ पे 5 मिनट पहले यहाँ से KCR और शाह लतीफ़ एक्सप्रेस यहाँ से गुजर गई है। आपको इतना अंधेरा महसूस नहीं हो रहा होगा वीडियो में जितना भी हो चुका है। दोस्तों इस वक्त यहाँ पे GO20 4569 के साथ 3 अप बोलान मेल एक्सप्रेस तकरीबन 5 मिनट का स्टॉप करने के बाद रवाना हो रही है जैबाबाद की तरफ। मैंने पहले इंजन का नंबर जो होता है सीरियल नंबर वो मैंने गलत बोल दिया था क्योंकि लाइट उस वक्त मेरी आंखों में पड़ी थी, जिसकी वजह से मैं नंबर सही देख नहीं पाया। इसके लिए मैं आपसे माजरत पाऊँ। उनको स्टॉप सिर्फ और सिर्फ मिल्लत एक्सप्रेस के लेट होने की वजह से करना पड़ा, क्योंकि अगर वो लेट ना होती तो ये भी लेट ना होती। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।